बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दिस इज़ डॉक्टर शकीब काज़मी। एंड इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द फार्माको एपिडेमियोलॉजी। दिस इज लेक्चर फॉर थर्ड ईयर 515 कोर्स कोड कम्युनिटी एंड एडमिनिस्ट्रेटिव फार्मेसी। सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड द इंट्रोडक्शन ऑफ फार्माको एपिडेमियोलॉजी, हिस्ट्री ऑफ फार्माको एपिडेमियोलॉजी एंड सम डेफिनेशंस वी हैव टॉक्ड अबाउट। Now we will continue the topic of epidemiology as we have discussed the definition of epidemiology. It is thus the study of distribution and determinants of disease in population. Epi means on the or demos mean people. So it is the study on people. So this is the very important slide and this is the summary of whole epidemiological study design. Epidemiology study is basically divided into two groups, that is observational and intervention, and we will discuss about these two groups in detail in this lecture. First we will talk about the observational and its two different types, that is descriptive and analytical, and what are the methods for descriptive study, that is ecological, case report, case series, cross sectional, and what are the method for analytical study, this cross sectional, case control, cohort disease, cohort study, hybrid design. Then we will study about intervention, this clinical trials, field trials, community intervention studies. So as I have already discussed previously, I will provide you handouts of these designs of this epidemiological study design, and in the lecture we will just talk about some key points and we will study in detail through this handouts. So let's start with epidemiological study. This is the correlation between the observational and experimental studies. So the interventions also called as experimental. In observation, we just observe some disease or some effect of drug or any other condition. In intervention, we intervene in this condition, in this specific condition, and try to optimize or try to treat the disease by different methods. So let's talk about the difference. So what is observational studies? Observational studies allow nature to take its course. Investigator measures but does not intervene. See, इसमें सिर्फ investigator जो है वो observe करेगा, दूर से देखेगा कि nature में किस तरह से जो है कोई disease की prevalence हो रही है किसी community के अंदर, किसी शहर के अंदर, या कोई भी खास condition है वो किस तरह से जो है पॉपुलेशन में फैल रही। तो जो इन्वेस्टिगेटर है जो के स्टडी कर रहा है वो सिर्फ ऑब्जर्व करेगा उसके एस्पेक्ट्स को कि डिजीज़ किस पॉपुलेशन में हो रही है, किस किस तरह से हो रही है, इसमें क्या क्या चीज़ें फोकस की जा सकती हैं। उसकी दो टाइप्स हैं हमारे पास, डिस्क्रिप्टिव और एनालिटिकल। हम दो तरह से इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। डिस्क्रिप्टिव स्टडी में क्या है, फोकस ऑन द डिस्क्रिप्शन ऑफ अकरेंस ऑफ डिजीज इन पॉपुलेशन। तो डिस्क्रिप्टिव स्टडी में जो है कि इसमें हम ये फोकस करेंगे कि डिजीज स्टार्ट किस तरह से हो रही है, किस तरह से इसका अकरेंस हो रहा है, मतलब फ्रॉम जीरो लेवल। और एनालिटिकल स्टडी क्या, एनालिटिकल स्टडी एनालाइज रिलेशनशिप बिटवीन द हेल्थ स्टेटस एंड अदर वेरिएबल्स। एनालिटिकल स्टडी में वी विल स्टडी अबाउट द अफेक्ट्स ऑफ दिस डिजीज एंड द अफेक्ट ऑफ डिजीज ऑन द हेल्थ स्टेटस एंड अदर वेरिएबल्स इंक्लूड many other things that are a part of human life. So is disease ki wajah se population ke health status pe kya fark pada, unke lifestyle pe kya fark pada, aur unke daily routines mein kya fark pada, unki aane wali generations mein kya fark pad sakta hai, ye sab kuch hum analytical study mein dekhte hain. Aur phir experimental ya phir intervention studies kya hoti hain, it involve an impact attempt
to change a disease determinant, for example, exposure or behavior, or the progress of the disease through the treatment. इंटरवेंशनल स्टडीज में बेसिकली हम जो भी हमारे पास ऑब्जर्वर है, इन्वेस्टिगेटर है, वो क्या करते हैं, वो जो है कोई एक्टिव अटेम्प्ट करता है, उसमें इंटरवीन करता है, उस डिजीज कंडीशन में, उस पॉपुलेशन में इंटरवीन करता है. उसका इंटरवीन करने का मकसद क्या होता है, टू चेंज अ डिजीज डिटरमिनेंट. उस डिजीज की वजह से जो अफेक्ट आए, उस डिजीज़ का जो एक्सपोजर है, उस डिजीज़ की वजह से जो बिहेवियर में चेंजेस आई हैं पॉपुलेशन में या किसी इंडिविजुअल्स में, उसको चेंज करने के लिए वो एक अटैम्प करता है, उसको इसको इंटरवीन करना कहलाता है. और वो उस अटैम्प करने के डिफरेंट मेथड्स होते हैं, वो हम आगे डिटेल में देखेंगे. और द प्रोग्रेस ऑफ द डिजीज़, या फिर वो डिजीज़ टाइम टू टाइम अगर बढ़ रही है या फिर स्प्रेड हो रही है, तो उसके स्प्रेड में या उसके प्रोग्रेस में स्लो करने के लिए या उस प्रोग्रेस को रोकने के लिए वो जो अटैम्प करेगा, वो जो इंटरवीन करेगा, वो इंटरवेंशन स्टडीज कराएंगे. दिस स्टडी आर बेस्ड ऑन अ ग्रुप विच हैज़ हैड द एक्सपीरियंस कंपेयर्ड विद कंट्रोल ग्रुप विच हैज़ नॉट हैड द एक्सपीरियंस. ठीक है, इस स्टडी में ख़ास बात क्या है, इस स्टडी में हम पॉपुलेशन को दो ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं. ठीक है, एक वो ग्रुप होगा जो उस डिजीज़ को एक्सपीरियंस कर चुका होगा, और दूसरा वो ग्रुप होगा जिसको हम कंट्रोल ग्रुप कहलाता है. कंट्रोल ग्रुप में वो डिजीज़ एक्सपीरियंस नहीं हुई होगी, तो इन दोनों को कंपेयर किया जाएगा कि ये जो फॉर एग्जांपल 10 लोग हैं, इन 10 लोगों में कोरोना की डिजीज़ हुई है और इन 10 लोगों में कोरोना की डिजीज़ नहीं हुई है. तो इन 10 लोगों के आपस में जो लाइफ स्टाइल में चेंजेस आई हैं, जो इनकी हेल्थ स्टेटस में चेंजेस आई है, उसको डिटेल में स्टडी किया जाएगा और उसको इंटरवीन किया जाएगा कि किस तरह से जो है इसको रोका जा सकता है. फॉर एग्जांपल कोई अगर मेडिसिन या कोई वैक्सीन प्रपोज हुई, कोई मेडिसिन प्रपोज हुई है जो कोरोना को ट्रीट कर सकती है, तो वो वैक्सीन दोनों ग्रुप्स को दी जाएगी, उन ग्रुप को भी दी जाएगी जिसमें जिनको कोरोना की डिजीज़ हुई है, और उनको भी दी जाएगी जिनको कोरोना की डिजीज़ नहीं हुई है. तो जब दोनों को दी जाएगी तो फिर पता चल जाएगा कि इस ड्रग का अफेक्ट क्या है कम्युनिटी के ऊपर. ठीक है, जब कोई ड्रग मार्केट में आएगी तो लोग उसको एज अ प्रिवेंशन भी जो है डिजीज़ होने से पहले यूज़ कर लेते हैं, तो उन पे क्या अफेक्ट आएगा वो भी हमें पता चल जाएगा कंट्रोल ग्रुप से. और जब डिजीज़ वाला पेशेंट आएगा उस पे क्या अफेक्ट आएगा ये भी हमें पता चल जाएगा. ठीक है, जब वो डिजीज़ वाले पेशेंट को हम देंगे. और इसके अलावा हो सकता है कि वो डिज़ीज़ अपने टाइम पीरियड के बाद खुद ही ठीक हो रही है, उसमें जो है ड्रग का कोई काम नहीं है. तो हमने ड्रग दी, उसके बाद डिजीज़ ठीक हो गई, लेकिन हमें पता नहीं है कि ड्रग की वजह से ठीक हुई या फिर खुद ही ठीक हो गई. ये भी पता चल जाएगा जब हम इसको कंट्रोल से स्टडी करेंगे, कंट्रोल से कंपेयर करेंगे. इसकी बहुत सारी आगे डिटेल्स हैं, देख लेते हैं. फर्स्ट वी विल टॉक अबाउट द डिस्क्रिप्टिव स्टडीज ऑफ एपिडेमियोलॉजी. What is the purpose of descriptive epidemiology? To generate hypothesis. सबसे important और basic purpose कि हम किस condition को देखना चाह रहे हैं, किस disease को देखना चाह रहे हैं, उसके ऊपर hypothesis बनाना है कि population में जो effect आया है वो किस वजह से आया है, ये पता होना चाहिए. ठीक है, और फॉर एग्ज़ाम्पल एक बहुत बड़ी population को नज़ला ज़ुकाम हो रहा है. अब जो इन्वेस्टिगेटर है वो ऑब्जर्व कर रहा है कि ये जो है इसको नज़ला ज़ुकाम हो रहा है इतनी पॉपुलेशन को, लेकिन कोई डायग्नोसिस नहीं है. तो उस इन्वेस्टिगेटर को इन्वेस्टिगेट करना है, ये स्टडी करना है कि ये जो है किस वजह से हो रही है, तो एक अपना हाइपोथेसिस बनाना है. हाइपोथेसिस जो होते हैं बेसिकली एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जिसका हमारे पास कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं होता, जिसको हम एविडेंस के थ्रू प्रूफ नहीं करते या वो रिपोर्टेड नहीं होता. हमारा बस एक आइडिया होता है, एक ख्याल होता है हाइपोथेसिस, कि वो इन्वेस्टिगेटर एक हाइपोथेसिस बनाएगा, एक स्टेटमेंट बनाएगा जिसमें लिखा होगा कि ये जो पॉपुलेशन को नज़ला ज़ुकाम हो रहा है इसकी वजह ये हो सकती है, कि उसका एक आइडिया है, ये उसका ख्याल है. ठीक है, उसमें उसने उसके पास कोई प्रूफ नहीं है, तो ये हाइपोथेसिस कहलाएगा. टू परमिट इवेलुएशन ऑफ ट्रेंड्स इन हेल्थ एंड डिजीज and comparison among countries and subgroups within the country.
दूसरा पर्पस क्या है? एक कंपैरिजन किया जाए दो ग्रुप्स के अंदर, कौन से ग्रुप, एक हेल्दी पेशेंट्स और एक डिजीज पेशेंट। जो हेल्दी वो सारे पेशेंट्स नहीं कहलाएंगे, जो हेल्दी पॉपुलेशन और डिजीज पॉपुलेशन। या फिर कंपैरिजन किया जाए डिफरेंट कंट्रीज में कि इस कंट्री के अंदर इतने परसेंट लोगों को ये सिम्टम्स हैं और इतने परसेंट लोगों को सिम्टम नहीं है, ठीक है, उस कंट्री के अंदर डिफरेंट ग्रुप बनाया जाए। या फिर इंटर कंट्रीज या दो कंट्रीज़ का आपस में कंपेयर किया जाए कि इंडिया के अंदर इतने पेशेंट्स हैं और ऑस्ट्रेलिया के अंदर इतने पेशेंट हैं, उन दोनों को आपस में कंपेयर किया जाए। और क्या पॉइंट है? टू प्रोवाइड अ बेसिस फॉर प्लानिंग प्रोविजन एंड एवेल्युएशन ऑफ हेल्थ सर्विसेज। आगे फ्यूचर में इसको रोकने के लिए जो प्लानिंग की जाती है उसके लिए एक बेस बनाना कि वो प्लानिंग किस बेस पे की जाएगी, वो इस डिस्क्रिप्टिव स्टडी की बेस पे की जाएगी। जब तक हमारे पास डिस्क्रिप्टिव स्टडी नहीं होगी हम आगे प्लान नहीं कर सकते, हम आगे प्लान नहीं करेंगे तो फिर इंटरवीन नहीं कर सकते और उसको ट्रीट नहीं कर सकते। तो इन सब के लिए हमें जो बेस चाहिए वो हमें डिस्क्रिप्टिव स्टडी से मिलती है। टू आइडेंटिफाई प्रॉब्लम्स टू बी स्टडीड बाय एनालिटिकल मेथड्स एंड टू सजेस्ट एरियाज दैट मे बी फ्रूटफुल फॉर इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव स्टडी का जो मेथड है एनालिटिकल मेथड, उसके लिए हम प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करें उसके ज़रिए, ठीक है, एनालाइज करके और फिर सजेस्ट कर दें ये एरियाज के इन एरियाज में हम इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं और इन एरियाज में इन्वेस्टिगेशन करने का फ़ायदा है, मतलब आगे कोई ब्लैकआउट नहीं है, आगे कोई डेड एंड नहीं है। एग्जाम्पल, हमने ऑब्जर्वेशन हमारे पास इतनी कोई ख़ास थी नहीं और हमने जो है एक डिजीज़ के पीछे, एक सिम्टम के पीछे अपना एफर्ट लगा दी और सारी की सारी स्टडीज के सारे मेथड लगा दिए, एंड में पता चला कि सिम्टम कोई डिजीज़ की वजह से नहीं था या किसी एलर्जी कंडीशन की वजह से था। तो इस चीज़ से बचने के लिए हमें एक प्रॉपर हाइपोथेसिस और एक एनालिटिकल मेथड के ज़रिए ये प्रूफ करना पड़ेगा कि ये जो चीज़ें हुई हैं, ये सिम्टम्स आ रहे हैं, ये इस डिजीज़ की वजह से ही आ रहे हैं, तो हमें इन्वेस्टिगेशन डिजीज में कर सकते हैं, इसमें आगे जाके फ़ायदा है। अब आगे डिटेल पढ़ लेते हैं कि कौन कौन से मेथड्स हैं डिस्क्रिप्टिव स्टडी के। जैसे कि ये वाला, ये जो चार्ट है ये काफ़ी अहम चार्ट है, इसको जो है याद रखना है, इसी को हम आगे डिटेल पढ़ेंगे। तो अभी हम जो है डिस्क्रिप्टिव स्टडी पढ़ रहे हैं ऑब्जर्वेशनल मेथड्स के, और इसके अंदर हमारे पास चार मेथड हैं, इकोलॉजिकल मेथड, केस रिपोर्ट मेथड, केस सीरीज मेथड और क्रॉस सेक्शनल मेथड। अब सबसे पहले हम देखते हैं केस रिपोर्ट मेथड। केस रिपोर्ट में क्या है हमारे पास? डॉक्यूमेंट्स अनयूजुअल मेडिकल अकरेंस कैन रिप्रेजेंट द फर्स्ट क्लू टू द फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस एंड जनरली रिपोर्ट अ न्यू और यूनिक फाइंडिंग प्रीवियस अनडिस्क्राइब डिजीज। इसमें हम क्या देखेंगे? डॉक्यूमेंट अनयूजुअल मेडिकल अकरेंस, कोई ऐसे सिम्टम्स पॉपुलेशन में देखे जा रहे हैं जो इससे पहले कभी नहीं देखे गए। तो फिर जो भी इन्वेस्टिगेटर होगा जिसको मकसद होगा एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी करना, वो उन अनयूजुअल अकरेंस को, अनयूजुअल सिम्टम्स को या बिहेवियर्स को डॉक्यूमेंट करेगा प्रॉपरली कि ये जो है इतने लोगों में देखा गया है और ये लोगों की एज इससे यहाँ से यहाँ तक थी, इनका जेंडर ये था, मेल था या फीमेल था, और ये लोगों में कोई डिजीज कंडीशन थी या नहीं थी, ये सारी चीज़ें वो ऑब्जर्व करके इसको प्रॉपरली डॉक्यूमेंट करेगा कि ये जो सिम्टम देखा गया है इन लोगों में देखा गया, तो ये या तो ये किसी नए पेंडेमिक डिजीज़ की वजह से हो रहा है या फिर ये जो लोग हैं ये कोई स्पेसिफिक मेडिसिन यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल, ये सारे के सारे लोग डायबिटिक हैं तो ये कोई डायबिटिक मेडिसिन यूज़ करते हैं, तो उस मेडिसिन की वजह से हुआ है। तो इस स्टडी का ये फ़ायदा होगा कि हमें आइडिया हो जाएगा, हमारा जो हाइपोथेसिस है वो नैरो हो जाएगा, इतना ज़्यादा जर्नलाइज नहीं होगा, कोई भी चीज़ ज़्यादा जर्नलाइज नहीं होनी चाहिए। जितने ज़्यादा जर्नलाइज होंगे उतने ज़्यादा उसमें पॉइंट ऑफ व्यू आ जाएंगे, उसके ज़्यादा उसमें रीजंस आ सकते हैं कि ये जो सिम्टम्स आए हैं, ये जो बीमारी है, ये किसी भी वजह से हो सकती है। तो जितना ज़्यादा नैरो डाउन करेंगे आप अपनी रिसर्च को, उतना ही ज़्यादा उसका फ्रूटफुल रिजल्ट या कंक्लूजन आएगा हमारे पास। तो केस रिपोर्ट्स के ज़रिए हम सबसे पहले क्या करेंगे? हम डॉक्यूमेंट करेंगे सारे अनयूजुअल अकरेंस को। कैन रिप्रेजेंट द फर्स्ट क्लू टू द फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस। तो जब वो अनयूजुअल अकरेंस हम साइड इफेक्ट या फिर बिहेवियर हम डॉक्यूमेंट करेंगे तो उससे जो है हम
अपना हाइपोथेसिस बना सकते हैं। ये हमें पहला क्लू मिल जाएगा हाइपोथेसिस बनाने के लिए। जनरली रिपोर्ट अ न्यू और यूनिक फाइंडिंग, और हमेशा जो हमेशा नहीं मतलब ज़्यादातर जो फाइंडिंग्स होगी हमारे पास वो यूनिक होगी, वो नहीं होनी चाहिए बिल्कुल जो पहले के नहीं हुई है, प्रीवियसली अनडिस्क्राइब डिजीज, जिसका पहले कभी कोई जिक्र ना हो, कोई रिपोर्टिंग नहीं हुई हो उस डिजीज़ की। इसकी एग्जाम्पल है हमारे पास, ज़ेपरकोस्टा प्रेजेंटेड अ केस रिपोर्ट ऑफ पेशेंट ट्रीटेड विद मिनोक्सिडिल एट वॉज डिस्कवर्ड टू स्टिमुलेट द हेयर ग्रोथ। सब्सिक्वेंटली अ टॉपिक ऑफ फॉर्मुलेशन ऑफ मिनोक्सिडिल वॉज डेवलप टू टेक एडवांटेज ऑफ द फैक्ट। मिनोक्सिडिल बेसिकली एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसन है, जो कि वेजो डायलेटर है और ब्लड प्रेशर लोअरिंग एजेंट है, ब्लड प्रेशर को लो कर देती है। लेकिन एक स्टडी के मुताबिक मिनोक्सिडिल का एक साइड इफेक्ट ऑब्जर्व किया गया पॉपुलेशन के अंदर, एक ख़ास पॉपुलेशन के अंदर, और वो साइड इफेक्ट क्या था कि उनकी हेयर ग्रोथ बढ़ गई थी। तो इससे जो है एक हाइपोथेसिस बनाया गया कि मिनोक्सिडिल जो है वो हेयर ग्रोथ बढ़ा सकता है। तो जब इस हाइपोथेसिस पे आगे काम किया गया, पहले इसकी एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी जो है ऑब्जर्वेशन स्टडी के थ्रू की गई, फिर इसकी एनालिटिकल स्टडी की गई, फिर इसमें इंटरवेंशन स्टडी की गई, तो उससे ये कंक्लूजन निकला कि हाँ वाकई जो है मिनोक्सिडिल के ही वजह से जो है वो हेयर ग्रोथ बढ़ रही है। काफ़ी सालों की स्टडी के बाद, प्रॉपर क्लिनिकल ट्रायल्स के बाद, एक फिर हमने फॉर्मुलेशन बना दी। अब मिनोक्सिडिल की जो है एक प्रॉपर फॉर्मुलेशन आती है, टॉपिकल फॉर्मुलेशन, जो कि हमारे पास 2% मिनोक्सिडिल भी होता है और 1% मिनोक्सिडिल भी होता है और 3% मिनोक्सिडिल भी होता है। ये तीन चार तरह की फॉर्मुलेशन आती है हमारे पास, जो कि स्प्रे टाइप होता है और वो बालों में उसको स्प्रे किया जाता है। तो इस हाइपोथेसिस की बेस पे जो है ये एक पूरी प्रॉपर फॉर्मुलेशन बन गई, और फिर इसको लोग जो है वो टॉपिकली यूज़ कर रहे हैं और उनको काफ़ी फ़ायदा भी होता है। 3-4 महीने तक अगर प्रॉपर यूज़ करें तो मिनोक्सिडिल का काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं और हेयर ग्रोथ काफ़ी बढ़ जाती है। तो ये मेडिकेशन हालांकि ठीक इसकी ब्लड प्रेशर की, वेजो डायलेटर था, लेकिन फिर एक इसके साइड इफेक्ट को ऑब्जर्व किया किसी इन्वेस्टिगेटर ने और वो प्रॉपर इसने अपना हाइपोथेसिस रिपोर्ट कर दिया। तो जब उस पर काम किया गया तो पता चला कि हाँ भाई इससे तो ये फ़ायदा भी है। तो अब ये मेडिकेशन ब्लड प्रेशर के लिए यूज़ नहीं होती यूजुअली, और इसकी इंडिकेशन ब्लड प्रेशर के लिए इतनी नहीं है जितनी इसकी हेयर ग्रोथ के लिए। तब इस मेडिसिन का मार्केट होने का मकसद ही पूरा बदल गया। ठीक है, ये एग्जाम्पल है केस रिपोर्ट की। केस सीरीज क्या होता है? कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल केस रिपोर्ट्स विच में अकर विद इन फेयरली शॉर्ट टाइम, एक्सपीरियंस ऑफ अ ग्रुप ऑफ पेशेंट विद सिमिलर डायग्नोसिस। इसके अंदर हम डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ पेशेंट लेंगे जो कि उनकी डायग्नोसिस जो होगी सेम होगी, जो हमारे पास जो डिजीज़ आ रही है डायग्नोसिस में वो सेम आ रही, जो हमारे पास साइड इफेक्ट आ रहा है वो सेम रीज़न की वजह से आ रहा है। तो उनके ऊपर जब डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ पीपल के ऊपर हम कोई केस रिपोर्ट बनाते हैं तो केस सीरीज कहलाता है, और ये बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में हम देखते हैं कि ये फॉर एग्जाम्पल लास्ट 3 मंथ्स के अंदर इतने ग्रुप्स ऑफ पेशेंट्स के अंदर ये सेम साइड इफेक्ट आया है, और इन सारे ग्रुप पेशेंट की जो है डायग्नोसिस थी वो सेम थी। अब इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। कृष्णमूर्ति एंड किंग रिपोर्टेड ऑन द एडवर्स इफेक्ट्स एसोसिएटेड विद द यूज ऑफ ओलेंजापिन इन 5 चिल्ड्रन विद सिवियर बिहेवियर प्रॉब्लम। एडवर्स इफेक्ट इंक्लूड्स वेट गेन, सेडेशन एंड एकेथीजिया। दो साइंटिस्ट थे या इन्वेस्टिगेटर थे, कृष्णमूर्ति और किंग, इन दोनों ने एक बहुत ही छोटी सी पॉपुलेशन जो कि सिर्फ 5 चिल्ड्रंस पे डिपेंड करते थे, इन 5 चिल्ड्रंस की जो के डायग्नोसिस थी वो सेम थी, 5ों में जो है बिहेवियर प्रॉब्लम थी, सीवियर बिहेवियर प्रॉब्लम। तो उन 5 बच्चों में जो है सेम मेडिसिन यूज होती थी ओलेंजापिन। अब इन्वेस्टिगेटर्स ने ऑब्जर्व किया कि इन 5ों बच्चों में इन सेम मेडिकेन यूज़ होने की वजह से जो एडवर्स इफेक्ट आ रहा है, ये एडवर्स इफेक्ट पहले रिपोर्ट नहीं किया गया इस मेडिसिन का, ओलेंजापिन के पहले ऐसे एडवर्स इफेक्ट रिपोर्ट नहीं किए गए, लेकिन जब 5 बच्चों में ये एडवर्स इफेक्ट देखे गए तो उनमें ये देखा गया कि ये 5ों के 5ों बच्चे जो हैं सेम मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं ओलेंजापिन। और एडवर्स इफेक्ट कौन से थे? वेट गेन था, सेडेशन था और एकेथीजिया। वेट गेन सिंपल, वेट गेन है, सेडेशन मतलब बच्चे जल्दी सो जाते हैं,
और कॉन्शियसनेस अपनी लूज करने लगते हैं। एकेथीजिया क्या होता है बेसिकली, में सबसे इम्पोर्टेंट जो एडवर्स इफेक्ट था वो एकेथीजिया था। और बाद में स्टडी में ये कंक्लूड किया गया कि ये एडवर्स इफेक्ट जो है वो ओलेंजापिन की वजह से ही हुआ है। तो फिर ओलेंजापिन के जो चिल्ड्रन में इंडिकेशंस हैं, जो उसके यूसेज है, वो रिस्ट्रिक्टेड कर दिए गए। अब इतने ज़्यादा यूज़ नहीं होती है, इसके अल्टरनेट यूज़ होते हैं। एकेथीजिया बेसिकली एक एबनॉर्मल मसल मूवमेंट्स होती हैं, फॉर एग्जाम्पल मूवमेंट ऑफ फीट, मूवमेंट ऑफ लिम्स, और कोई भी ऐसी मूवमेंट जो कि इंसान की अपनी मर्जी से नहीं होती, जो खुद ही जो है सीजर्स टाइप की मूवमेंट होती है। लेकिन सीजर्स बहुत सिवियर होते हैं, एकेथीजिया उससे थोड़ी लोअर टाइप के होते हैं। अब केस सीरीज के हम एडवांटेज और डिसएडवांटेज कहते हैं, क्या क्या इसके एडवांटेज हैं। यूजफुल फॉर हाइपोथेसिस जनरेशन, ऑब्वियसली केस सीरीज के जरिए जो है हम हाइपोथेसिस बहुत इजीली बना सकते हैं। इंफॉर्मेशन फॉर रेयर डिजीज विथ फ्यू एस्टेब्लिश्ड रिस्क फैक्टर्स, इसमें जो इफेक्ट्स हम देख रहे हैं, जो ऑब्जर्व करते हैं डिफरेंट पॉपुलेशंस में सेम डिजीज के, वो इफेक्ट्स होते हैं जो कि पहले के रिपोर्टेड नहीं होते। तो वो ये कुछ रेयर डिजीज होती हैं, ज़्यादातर उनमें ऐसे इफेक्ट्स होते हैं जो कि पहले से रिपोर्टेड नहीं होते। जो कॉमन डिजीज होते हैं उनके इफेक्ट्स पहले से रिपोर्टेड होते हैं, तो उससे हमें जो है ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाती है उन डिजीज के बारे में। यूजुअली ऑफ शॉर्ट ड्यूरेशन, शॉर्ट ड्यूरेशन स्टडी होती है, इसके अंदर इतना टाइम पीरियड कंज्यूम नहीं होता, ना इतनी जो है एक्सपेंसिव होती है, तो ये फाइनेंशियली भी जो है वो ईजी होती है। डिसएडवांटेज क्या है, कैन नॉट स्टडी कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कैन नॉट असेस डिजीज फ्रीक्वेंसी। इससे हम डिजीज फ्रीक्वेंसी के बारे में आइडिया नहीं लगा सकते कि ये डिजीज जो है फ्यूचर में भी कितने लोगों से होते हैं, क्योंकि हम उन पेशेंट पे देख रहे हैं जिनको पहले से हो चुकी है डिजीज। कॉज और इफेक्ट रिलेशनशिप को स्टडी नहीं कर सकते हम इसमें, कि किसी खास डिजीज की वजह से ऐसा हो रहा है या इसके साथ इनको कोई और कोमॉर्बिडिटीज भी थी, कोई और डिजीज भी थी इन पेशेंट्स को, और इसके इफेक्ट आगे क्या क्या हैं, इसके बारे में नहीं, इसके बारे में इतनी ज़्यादा डिटेल से नहीं पता चलती। इसको फिर फर्दर एनालिटिकल मेथड्स में जाना पड़ता है। एक और एग्जांपल है हमारे पास, सर्वेस्टेटिन इन द ब्रांड नेम ऑफ बाइकॉल, एन इफेक्टिव एंड इनएक्सपेंसिव लिपिड लोअरिंग ड्रग, वाज इंट्रोड्यूस इन 1997। इट वाज रिमूव फ्रॉम मार्केट इन 2001 बिकॉज ऑफ रिपोर्ट्स ऑफ फीटल कॉजेस मसल ब्रेक डाउन, दैट इज रैप्डोमायलोसिस। एक हमारे पास लिपिड लोवरिंग ड्रग थी, जैसे क्या है सिर्वास्टेटिन। यूजुअली आजकल जो लिपिड लोवरिंग सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज होती है वो रोजोवास्टेटिन होती है और एटोरवास्टेटिन होती है, और भी एक दो हैं। लेकिन 97 में एक ड्रग आई थी सिर्वास्टेटिन, जो कि बायकॉल के नाम से थी, ये मार्केट में आ चुकी थी। मार्केट में कोई भी ड्रग जब आती है, जब इसकी क्लिनिकल ट्रायल हो चुकी हों, उसकी सारी चीज़ें ऑब्जर्व कर ली जा चुकी हों, लेकिन उसके क्लिनिकल ट्रायल्स में रैप्डोमायलोसिस का कोई भी साइड इफेक्ट इतना ज़्यादा ऑब्जर्व नहीं किया गया, तभी जो है इसको मार्केट कर दिया गया 97 में। लेकिन जब मार्केट हो गई, पॉपुलेशन में आ गई, उसके बाद एक इन्वेस्टिगेटर्स ने जो है इसको ऑब्जर्व किया, इसके रैप्डोमायलोसिस साइड इफेक्ट को, और फिर इसको रिपोर्ट किया प्रॉपरली। जब इस पर और फर्दर इन्वेस्टिगेशन की गई, कि फिर प्रूव कर दिया गया कि ये रैप्डोमायलोसिस जो है इसी वजह से ही हो रही, तो फिर इसको बंद कर दिया गया इसको। और ये बहुत इफेक्टिव थी और सस्ती भी थी, लेकिन अब इसका जो है यूज़ नहीं होता है, रिमूव कर दिया गया मार्केट में इसको, इसके इंट्रोडक्शन के बिल्कुल 4 साल बाद ही इसको हटा दिया गया। रैप्डोमायलोसिस क्या होता है, नॉर्मल ब्रेक डाउन ऑफ मसल्स, और ये काफ़ी पेनफुल होता है, और इसमें जो है लेथार्जिक कंडीशन आ जाती है, पेशेंट बहुत ज़्यादा थकावट फील करता है और उससे कुछ भी काम नहीं हो पाते। जब ये बहुत ज़्यादा सिवियर हो जाए तो उससे जो है डिफॉर्मिटीज भी हो सकती हैं बोन्स के अंदर, और दूसरे प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं। वट इज इकोलॉजिकल स्टडी, इकोलॉजिकल स्टडी इज अनदर स्टडी ऑफ अनदर डिस्क्रिप्टिव मेथड ऑफ फार्म एपिडेमिकोलॉजिकल स्टडी। इन इकोलॉजिकल स्टडी वी ऑब्जर्व स्पेसिफिक एरिया और पॉपुलेशन और कम्युनिटी, ऑब्टेन ग्रुप लेवल एक्सपोजर इंफॉर्मेशन एंड डिजीज प्रिवेलेंस एट द सेम पॉइंट ऑफ टाइम। देखिए इसमें डिजीज प्रिवेलेंस को हम ऑब्जर्व करते हैं एक खास स्पेसिफिक पॉइंट पे। फॉर एग्जाम्पल इट इज़ द स्टडी ऑफ करंट सिचुएशन, कि इस वक्त इस पॉपुलेशन में या इस कंट्री में कौन सी डिजीज प्रिवेलेंस है, किस डिजीज का
और आजकल तो खैर हर जगह कोविड का ही है, लेकिन इसके अलावा फॉर एग्जांपल कोई भी हम एग्जांपल ले सकते हैं कि अफ्रीका के अंदर, इस कंट्री के अंदर, नाइजीरिया के अंदर फॉर एग्जांपल 99 के अंदर एक मलेरिया का आउटब्रेक आया था। तो हमने ख़ास एरिया यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया कि हम सिर्फ नाइजीरिया का एरिया ले रहे हैं, उसकी एक नाइजीरिया की ख़ास पॉपुलेशन ले रहे हैं और करंट सिचुएशन ले रहे हैं जो कि 99 की है, या फिर कोई ख़ास टाइम पीरियड ले रहे हैं कि इस टाइम पीरियड, सिर्फ इस टाइम पीरियड के अंदर जो हम स्टडी करेंगे, जो ऑब्जर्वेशन करेंगे उसके मुताबिक जो हाइपोथेसिस बताएंगे वो इकोलॉजिकल स्टडी के अंदर कराएंगे। बहुत कॉमन सी स्टडीज़ की आपकी बहुत एग्जाम्पल्स मिल जाएंगी। फिर एक हमारे पास आता है क्रॉस सेक्शनल स्टडी, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एपिडेमियोलॉजिक स्टडी ऑफ प्रिवेलेंस, एंड इट इज एन एग्जाम्पल ऑफ एपिडेमियोलॉजिक स्टडी एंड इट इज ऑल्सो नोन एज प्रिवेलेंस स्टडी। इट एनालाइजेस द डेटा कलेक्टेड ऑन अ ग्रुप ऑफ सब्जेक्ट एट वन पॉइंट इन टाइम रेदर दैन ओवर पीरियड ऑफ टाइम, दैट इज दे सर्वे एक्सपोजर एंड डिजीज एट अ सिंगल पॉइंट ऑफ टाइम, बोथ एक्सपोजर एंड आउटकम वेरिएबल्स आर बीन एवेल्युएटेड एट द सेम पॉइंट इन टाइम without any inbuilt directionality. Most sophisticated descriptive study, and it also answers the question what is happening right now. ठीक है, क्रॉस सेक्शनल स्टडी बेसिकली जो है एक डिटेल स्टडी, इकोलॉजिकल स्टडीज की जो है एक एडवांस फॉर्म है। इसके अंदर हम दो चीज़ें देख रहे हैं, एक एक्सपोजर और एक आउटकम। ठीक है, पहले हम आउटकम देखते हैं, आउटकम जो कि करंट टाइम में है, मौजूद है। ठीक है, इस वक्त इस पॉपुलेशन को कौन सी बीमारी हुई हुई है, कौन सी डिजीज़ इनको अफेक्ट कर रही है इस पॉपुलेशन को, ये आउटकम है। और फिर हम इसका एक्सपोजर देखेंगे कि इस आउटकम का एक्सपोजर क्या है। एक्सपोजर दो तरह का हो सकता है, एक्सपोजर वो जो कि डिजीज़ होने से पहले था जिसकी वजह से डिजीज़ हुई, और एक एक्सपोजर वो जो डिजीज़ होने के बाद भी है, मतलब ये वो डिजीज़ है जो कि इजीली स्प्रेड हो सकती है एक दूसरी कम्युनिटी के अंदर। तो इस कम्युनिटी का एक्सपोजर दूसरी कम्युनिटी पे क्या होगा एट करंट टाइम, इस ये भी हम स्टडी करते हैं क्रॉस सेक्शनल स्टडीज़ में। ठीक है, सो इट आंसर द क्वेश्चन व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ। इससे पहले जो हम स्टडीज़ कर रहे थे वो उन डिजीज़ पे कर रहे थे, उन कंडीशंस पे कर रहे थे जो कि पहले हो चुकी हैं। ठीक है, जो कि गुजरे हुए टाइम में हो चुके हैं, जो पीछे एक टाइम पीरियड में हो चुके हैं, हम उसको बाद में स्टडी कर रहे हैं। लेकिन ये जो स्टडी होगी ये सिर्फ करंट सिचुएशन की स्टडी होती है कि अभी मौजूदा हालात में इतनी पॉपुलेशन को ये बीमारी फेस करनी पड़ी है, कंडीशन फेस करनी पड़ी है, और इसके बाद जो है इसका एक्सपोजर ये था और इसका मजीद ये एक्सपोजर हो सकता है जिसकी वजह से दूसरी कम्युनिटीज और दूसरी कंट्रीज भी अफेक्टेड हो सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल ऑफ कॉन्सेंट स्टडी वॉज पब्लिश्ड बाय दुआ एंड कोलीग्स who examined inappropriate sale of antibiotic use in pharmacies in Nagpur. Okay? Such studies can identify problem areas and suggest where remedial action should be directed. इसकी बहुत simple example है हमारे पास, irrational prescription practice of antibiotics. Irrational prescription practice क्या होती है? ऐसी diseases जिनमें एंटीबायोटिक इंडिकेशन नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास वायरल इन्फेक्शन वगैरह आ गए, उसमें एंटीबायोटिक के कोई ख़ास इंडिकेशन नहीं है, कोई इतना ख़ास यूज़ नहीं है, फिर भी हम उसको प्रिस्क्राइब कर देते हैं डॉक्टर जो भी प्रिस्क्राइबर होता है, ताकि जो उसकी जो ड्यूरेशन ऑफ इन्फेक्शन है, टाइम पीरियड है डिजीज का, वो थोड़ा कम हो जाए। यूजुअली एंटीबायोटिक वायरल इन्फेक्शन को ट्रीट नहीं करती, लेकिन उसका ड्यूरेशन और पीरियड जो होता है इन्फेक्शन का वो कम कर देती है। तो ये भी जो है इसका रेशनल स्क्रिप्शन है। तो यहाँ पे एग्जांपल में दुआ और सिक्लीग्स ने जो है इन अप्रोप्रिएट सेल ऑफ एंटीबायोटिक को ऑब्जर्व किया। इन अप्रोप्रिएट सेल क्यों होगी, जब इन अप्रोप्रिएट प्रिस्क्रिप्शन होगा, जब एक मल्टीपल प्रिस्क्रिप्शन आएंगे एंटीबायोटिक के, तभी उसकी जो है इन अप्रोप्रिएट यूज होगी। और पहली बात ये कि एंटीबायोटिक जो है वो प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन डिस्पेंस नहीं होनी चाहिए। तो अगर वो प्रिस्क्रिप्शन के साथ इनअप्रोप्रिएट सेल हो रही है, तो उसका मतलब है कि वो प्रिस्क्रिप्शन ही जो है इनअप्रोप्रिएट्स हैं। लेकिन अगर वो बगैर प्रिस्क्रिप्शन के सेल हो रही है, तो इसका मतलब कि ये फार्मेसी प्रैक्टिस का एरर है, कि वो लोग जो है बगैर किसी प्रिस्क्रिप्शन के प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन डिस्पेंस कर रहे हैं। इस स्टडी में
दो चीजें देखी गई, एक उसका एक्सपोजर और उसका आउटकम। आउटकम क्या था जो उस वक्त मौजूद था, जो ये करंटली सिचुएशन थी नागपुर की, कि वहाँ पर इनअप्रोप्रिएट यूज हो रही थी, इनअप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक सेल हो रही थी, और उसका एक्सपोजर क्यों था, क्यों हो रही थी, या तो उसकी प्रिस्क्रिप्शन प्रैक्टिस गलत थी, या फिर कम्युनिटी के अंदर जो है प्रिस्क्राइब मेडिसिन जो है वो विदाउट प्रिस्क्रिप्शन इशू कर दी जाती है। तो ये इसके आउटकम्स हैं, और उसकी वजह से ज़ाहिर है एक रेजिस्टेंस डेवलप हो जाएगा पूरी कम्युनिटी के अंदर, पूरी कम्युनिटी अफेक्ट होगी इन्फेक्शन की वजह से, और उसके फर्दर एक्सपोजर क्या होगा, उसके दूसरी जो आसपास की कम्युनिटीज़ हैं वहाँ पर भी वो रेजिस्टेंट इन्फेक्शन स्प्रेड हो जाएगा, तो फिर वहाँ पर भी एंटीबायोटिक का यूज़ बेकार हो जाएगा। तो इस स्टडी के ज़रिए जो है प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई किया जा सकता है, और उस एरिया को आइडेंटिफाई किया जा सकता है किस एरिया के अंदर ये प्रॉब्लम हो रही है, और आगे जो एक्शन लिए जाएंगे वो उस एरिया के अंदर ही डायरेक्टेड होंगे, तो वो एक स्पेसिफाइड एरिया में डायरेक्टेड होंगे, उसमें हम कन्फ्यूजन नहीं होगी कि, और जो है जो एक्शन लिया जाएगा वो एक खास पॉपुलेशन के ऊपर लिया जाएगा, तो फिर वो इजीली जो है उसको रिजॉल्व किया जा सकता है। अब उसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या हैं, बेस्ट फॉर डिटरमाइनिंग द स्टेटस और प्रिवेलेंस, इससे हम इजीली जो है किसी भी डिजीज या कंडीशन की प्रिवेलेंस को आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इट इज़ अ क्विक मेथड क्योंकि ये करंट स्टडी के ऊपर हो रहा है, तो ये क्विक है, ये काम शॉर्ट पीरियड टाइम पीरियड के लिए होता है, रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता, क्योंकि जो स्टडी जो होती है सिर्फ ये, इसमें हम क्वेश्चन एयर्स बनाते हैं, सिंपल जो है डिफरेंट लोगों से आके सवाल पूछते हैं, उनकी स्टडीज को फिर एनालाइज करते हैं खुद ही बैठ के, इसमें हमें कोई इंटरव्यू नहीं करना, तो इसलिए जो है एक्सपेंसिव नहीं है। डिसएडवांटेज क्या है, ओनली अ स्नैपशॉट एट अ टाइम लीडिंग टू मिस इन्फॉर्मेशन। अब हो सकता है कि हम उस शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम की जो स्टडी है वो मिस इन्फॉर्मेशन हो, जो हमें इन्फॉर्मेशन लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कम्युनिटी प्रोवाइड कर रही है वो गलत भी हो सकती है, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। अगर ये लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम की स्टडी होती तो फिर जो है हम डिसएडवांटेज को ख़त्म कर सकते थे मिस इन्फॉर्मेशन का, कहीं ना कहीं हमें आइडिया हो जाता कि हाँ यही मिस इन्फॉर्मेशन हो रही है, लेकिन जब शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम की स्टडी होगी तो इसका आइडिया नहीं हो पाएगा। रिस्पॉन्स रेट मे बी लो विच रिजल्ट नॉट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पॉपुलेशन, तो इसके उसका रिस्पॉन्स रेट है कि इतनी ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं होती, तो उसमें ऑथेंटिकेशन का भी मसला होता है, तो जो इसके ऊपर जो स्टडी फर्दर की जाती है वो इतनी ज़्यादा ऑथेंटिक तरीके से नहीं की जाती, तो इसलिए इसका रिस्पॉन्स रेट भी कम आता है। कोरिलेशन स्टडी डिजाइन क्या होते हैं, स्टडी कंपेयरिंग इंसिडेंस प्रिवेलेंस ऑफ वन इवेंट अगेंस्ट अनदर ऑन अ ग्लोबल स्केल, मेजर द रिप्रेजेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंटायर पॉपुलेशन आर यूज टू डिस्क्राइब द डिजीज इन रिलेशन टू सम फैक्टर ऑफ इंटरेस्ट दैट इज एज, कैलेंडर टाइम, फूड कंजप्शन, ड्रग यूज एंड यूटिलाइजेशन ऑफ हेल्थ सर्विसेज। कोरिलेशन स्टडी डिजाइन जो है हमारे पास क्रॉस सेक्शनल स्टडी का एक मेथड ही है, इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें हम इंसिडेंस जो हुआ है उसको कंपेयर कर रहे हैं किसी भी फैक्टर से या किसी भी करेक्टरिस्टिक से, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने देखा कि ये डिजीज़ अभी इस पॉपुलेशन में मौजूद है, ये कंडीशन पॉपुलेशन मौजूद है, अब फिर हम इसको कंपेयर करेंगे डिफरेंट फैक्टर से, और फैक्टर कौन कौन से होते हैं, एज से, हो सकता है ये डिजीज़ जो है इस एज की वजह से हो रही है, हो सकता है ये डिजीज़ सिर्फ इन्फेंट्स के अंदर हो रही है, तो उसमें हम जो रिलेशन स्टडी करेंगे वो इन्फेंट्स ही करेंगे उस चीज़ से लेगा, या फिर कैलेंडर टाइम, हो सकता है ये डिजीज़ जो है सिर्फ सर्दियों में होती है, ये सिर्फ इस मौसम में, ये मौसम की वजह से हो रही है, तो ये कैलेंडर टाइम में आ जाएगा। फूड कंजप्शन, कोई खास स्पेसिफिक फूड ये कम्युनिटी यूज़ कर रही है जो दूसरी कम्युनिटी यूज़ नहीं करती, तो इस वजह से ये सिर्फ इनके अंदर हो रहा है। ड्रग यूज़, इसी तरह ये जो पॉपुलेशन है इनके अंदर, फॉर एग्जाम्पल सारे के सारे हाइपर टेंशन के पेशेंट हैं, इसमें 90% पॉपुलेशन में जो लोग हैं हाइपर टेंशन के, तो ये जो ड्रग यूज़ कर रहे हैं ये कॉमन मेडिसन है, इसकी वजह से ये कंडीशन आ रही है। और यूटिलाइजेशन ऑफ हेल्थ सर्विसेज, और कुछ हेल्थ सर्विसेज की वजह से भी जो है ये इंसिडेंस हो रहा है, ये सारी जो कोरिलेशन स्टडी, ये सारी कोरिलेशन स्टडी डिजाइन के अंदर आ जाती है। इसके एडवांटेज क्या है, कंपेयर इवेंट्स अमंग नेशंस, ठीक है, एक नेशंस को हम दूसरी नेशन से कंपेयर कर रहे हैं यहाँ पे ना, कि इस तरह के लोगों में ये डिजीज हो रही है और दूसरी तरह के लोगों में नहीं होती। और उसके दूसरा मीन्स क्या, डज नॉट कंपेयर इंडिविजुअल, सो इट माइट लीड टू ओवर जनरलाइजेशन, ठीक है, हम जो नेशन है हमारे पास वो एक जनरलाइज एरिया है, उसको बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, तो हम एक इंडिविजुअल के ऊपर इसमें फोकस नहीं कर सकते, जब इंडिविजुअल फोकस नहीं कर सकते तो जो इसकी जो ट्रीटमेंट और उसकी फर्दर स्टडी होगी वो बहुत ज़्यादा जर्नलाइज होगी, इतनी ज़्यादा स्पेसिफाइड नहीं होगी।
फिर हमारे पास एनालिटिकल स्टडीज। एनालिटिकल स्टडीज जो है वो भी जो है डिस्क्रिप्टिव स्टडी का पार्ट है। इसके अंदर बेसिकली हमारे पास दो डिजाइन होते हैं, एक केस कंट्रोल और रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी होता है। इसके अंदर हम दो ग्रुप बनाते हैं, एक केस ग्रुप होता है और एक कंट्रोल ग्रुप होता है, आगे हम डिटेल पढ़ते हैं। और एक होता है कोहोर्ट स्टडी, कोहोर्ट को हम प्रोस्पेक्टिव भी कहते हैं। देयर मस्ट बी अ कंपेरिजन ग्रुप, नो कंट्रोल, नो कंक्लूजन। ठीक है, एनालिटिकल स्टडी के लिए लाजमी है कि एक कंपेरिजन ग्रुप हमारे पास मौजूद हो। जैसे कि मैंने पीछे एग्जाम्पल एक बताई थी कि एक हमारे पास केस ग्रुप हो जिसके अंदर हम जो है स्टडी करें कि इनको ये डिजीज़ हुई है, और एक और ग्रुप हम पॉपुलेशन का स्टडी करेंगे जिनको ये डिजीज़ नहीं हुई है, फिर इन दोनों को हम ऑब्जर्व करेंगे। ठीक है, हम यहाँ पे इंटरवीन कहीं नहीं कर रहे, हम वो ग्रुप ऑब्जर्व कर रहे हैं जो डिजीज़ हुई है और वो ग्रुप ऑब्जर्व कर रहे हैं जो डिजीज़ नहीं हुई है। ये वो चीज़ें हैं जो पहले हो चुकी हैं, ठीक है, होने के बाद हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे पास दो ग्रुप्स की कंपेरिजन हो। ये है इसका ग्राफ, और आज के लेक्चर के लिए इतना काफ़ी है। फिर ये आगे हम डिटेल में एनालिटिकल स्टडी को नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, दिस इज़ फॉर टुडे, थैंक यू सो मच।